हेलो दोस्तों, नमस्कार। देख रहे हैं मेरे पास एक ग्लैमर न्यू मॉडल गाड़ी आया हुआ है। आपको दिखाते हैं कि इसमें साउंड किस तरह कर रहा है। बिल्कुल देख लीजिए, मीटर आपको दिखा रहा है 1300 किलोमीटर मात्र गाड़ी चला है। देख रहे हैं नया गाड़ी है, इस तरह से साउंड आ रहा है। हीरो का ये गाड़ी है, बिल्कुल नया गाड़ी है, मात्र 1300 किलोमीटर चला हुआ है। और आपको देख के भी अंदाज़ा लग रहा हो कि बिल्कुल नया गाड़ी है। तो ऐसा प्रॉब्लम क्यों होता है, ऐसा प्रॉब्लम क्यों होता है, इसको हम अगले वीडियो में बात करेंगे, फुल डिटेल में आपको दिखाएंगे। चलिए इस साइड से भी आपको साउंड सुनाते हैं कि किस कदर साउंड दे रहा है ये। आपको ध्यान रहे कि समय समय पर गाड़ी को सर्विस करवाना है, गाड़ी में मोबिल डलवाना है और चेकअप करवाना है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।